आपका सवाल है, निम्नलिखित में से किस पक्षी का अंडा सबसे छोटा होता है? आपके ऑप्शन है ए गौरैया, बी बुलबुल, सी अबाबील, डी हमिंगबर्ड। आपका समय शुरू होता है अब। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी हमिंगबर्ड। अभी तक आपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जाकर लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।